बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्याज ब्राउन कर लिए। अब मैं इसमें गोश्त डाल रही हूँ। इसको 5 मिनट के लिए फ्राई करते हैं। साथ इसमें 1 चम्मच मैंने सिरका डाला है। अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देंगे। इसको 5 मिनट के लिए भूनते हैं। पाँच मिनट के लिए भून गया। फिर इसके बाद ये डाल दें सारे मसाले और साथ ही टमाटर भी डाल देते हैं।